أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب يسر ولا توسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. اللهم فقهنا في الدين، اللهم قوينا في الدين، رب زدني علما، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة كاف، اور یہ سورة كاف مکی سورة ہے، اور اس کے بعد آنے والی لگاتار 7 سورتیں مکی سورتیں ہیں. ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا تھا کہ مکی سورتوں کا سلسلہ چل رہا تھا، یاسین سے شروع ہوا تھا، تو وہ سارے کا ٹاپک تھا کیا تھا؟ توحید. توحید، رسالت، آخرت تینوں تھے، لیکن فوکس کس پہ تھا؟ مین توحید پر تھا. اب یہ جو یہاں سے 7 سورتیں شروع ہو رہی ہیں، سورہ قاف کے بعد 7 سورتیں، تو ان کے اندر توحید، رسالت، آخرت تینوں ہیں، لیکن اس کا مین فوکس آخرت. ٹھیک ہے، زیادہ ہائی لائٹڈ جو چیز ہے وہ اس میں آخرت ہے. احوال آخرت اس سورت میں بتائے گئے ہیں، کیا آخرت کے کیا کیا حال احوال ہوں گے، اور امکان آخرت وہ انشاءاللہ جیسے آیتیں آئیں گی تو ہم دیکھیں گے. تو ہاں جی، ہاں، احکام دیکھیں، جو مکی سورہ ہوتی ہے نا اس کے اندر ڈائریکٹ احکام نہیں ہوتے کہ یہ کر لو وہ کر لو وہ کر لو، نہیں، ان کے اندر پیچھے پیچھے احکام ہوتے ہیں. مطلب اگر یہ دیکھو ان لوگوں نے ایسا کیا تو اللہ نے ان کو عذاب دیا، دیٹ مینس ہمیں یہ نہیں کرنا ہے. تو یہ ہاں اس میں تو ڈائریکٹ احکامات تھے بالکل. تو وہ مدنی سورہ تھی نا، مدنی سورہ تھی، تو مدنی سورہ کے ٹاپک جو ہوتے ہیں احکامات ہوتے ہیں. تو گجرات مدنی سورہ تھی، وہ بھی مدینہ کے آخری دور کی سورہ تھی، تو اس کے اندر اللہ نے سارے احکامات عطا کیے. یہاں پر احکامات ہوں گے لیکن ہاں چھپے ہوئے ہوں گے، وہ ہم نے سمجھنا ہے اکارڈنگ ٹو آیت. ابھی جیسے کہ کسی عذاب شدہ بستی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس بستی پر عذاب ہوا اس وجہ سے کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے. واٹ ڈز دیٹ مین؟ وہ کرتے تھے کیا بات وہیں ختم ہو گئی؟ نہیں. ہاں کیا یعنی انہوں نے ناپ تول میں کمی کی تو اس طرح سے عذاب آیا، اس کا مطلب ہمارے لیے احکام اس کے اندر کیا ہے کہ ہم ناپ تول میں کمی نہیں کریں. تو اس کے اندر چھپے ہوئے احکامات ہوتے ہیں اس کے اندر سورے جو مکی ہوتی ہیں، اور لگاتار 7 سورتوں کا ٹاپک آخرت ہی ہوگا، آخرت پہ فوکس ہوگا. ایکچولی رسالت اور توحید دونوں چیزیں ہینڈ ان ہینڈ چلیں گی. اور فی الحال یہ جو سورے ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں عیدوں پر، عیدین میں جمعہ کے روز اور فجر میں اور مغرب میں اکثر یہ سورہ پڑھا کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت فریکوینٹ تھے اس سورہ کے اندر. ٹھیک ہے، چلیں ہم انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. 3 رکوع پر مشتمل ہے، 45 آیتیں ہیں، چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں اس کے اندر بھی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ قاف حروف مقطعات سے شروع ہو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاف والقرآن المجید. فلعجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے. قاف، قاف حروف مقطعات ہے، معنی اس کا اللہ رب العزت جانتے ہیں، توقیفی مضمون ہے، جیسا نبی نے بتایا ویسا ہم نے اس کو لے لیا. والقرآن، واو، واو قسمیہ ہے کیونکہ قرآن کے نیچے نون کے نیچے زیر ہے. اگر قرآن کے اوپر زبر یا پیش ہوتا تو اور کا ترجمہ کرتے، اور نون کے نیچے زیر آ گیا اس سے قسم کا ترجمہ کرے. قسم ہے قرآن کی. المجید کیسا؟ بزرگی والے قرآن کی قسم. بزرگی والے یعنی قرآن مجید کی قسم. تو یاد رکھیں یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پھر سے مقسم علیہ کو ہڈن رکھا ہے، یعنی کس بات کے اوپر قسم کھائی ہے، تو وہ چیز یہاں پر ہڈن ہے. انک لمن المرسلین، بے شک آپ کیا ہیں؟ رسولوں میں سے ہے. قاف والقرآن المجید، قاف قسم ہے قرآن مجید کی، یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں، جو کہ ہم سورہ یاسین میں پڑھائیں. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. بلکہ عجبوا، واولف ان سب کو عجب، تعجب ہوا، ان کے جاءهم آ گیا، ہم ان کے پاس، منذر ہاں ڈرانے والا، آگاہ کرنے والا، منہم ان میں سے، فقالا پھر قالا کہا، الکافرون کافروں نے، حاذا یہ شیء ان چیز ہے، عجیب عجیب، یہ تو عجیب و غریب چیز ہے، کیا
ये कुरान करीम, बल्कि उन सबको ताज्जुब हुआ कि आ गया उनके पास डराने वाला उन्हीं में से। फिर कहा काफिरों ने, ये तो बड़ी अजीब सी चीज है, यानी ये कुरान करीम ये एक चीज है बहुत अजीब और गरीब। इज़ा मितना व कुन्ना, अब क्यों अजीब है, सी द रीजन, व इज़ा मितना व कुन्ना तुराबा ज़ालिका रजउम बाईद। वह और अ क्या, इज़ा जब, मितना मित मर जाएंगे, मौत आ जाएगी ना हमें, व कुन्ना व और कुन हो जाएंगे ना हम, तुराबन मिट्टी, क्या जब हम, हमें मौत आ जाएगी और हम हो जाएंगे मिट्टी। जालिका, ये तो रज उन लौटना है भाई दूर का, ये तो हमें समझ ही नहीं आ रही बात, ऐसे कैसे मुमकिन है कि जब एक बंदा मर जाए और वो मिट्टी हो जाए, खाक हो जाए, उसके बाद वो कैसे लौटेगा। तो ये तो बहुत हमारी अकल से परे है बात, ये लौटना तो हमें ऐसा लग ही नहीं रहा है कि हो सकता है। जालिका रजुम भाई, ये तो बड़ा दूर का लौटना है, यानी होगा ही नहीं, यानी इसके अंदर हमें बहुत शक है, ये तो बहुत अजीबो गरीब बात है। क्या जब हम मर जाएंगे और हो जाएंगे मिट्टी, ये तो लौटना है भाई बड़ी दूर का, यानी नामुमकिन सा। और आलिम नामा नकसुसुल अर्दू मिनहुम बाइंदना किताबुन हफीज, पर यकीनन अलिमा जानते हैं ना हम, यकीनन जानते हैं हम, मा जो तन कुसु ता अल अर्ज, जो जमीन है फीमेल है तो ता का तर्जुमा तुम नहीं होगा वो होगा, मा जो ता वो नफसा कमी करेगी घटाएगी, अल अर्दू जमीन, नुक्स करना कमी करना घटाना, मिनहुम उनमें से, यकीनन जानते हैं हम जो नुक्स कर देगी कमी कर देगी जमीन उन मिनहुम उनमें से, वाइंदा ना वा और इंदा पास ना हमारे, और यकीनन वा इंदा ना और हमारे पास किताबुन हफीज, एक हिफाजत शुदा किताब है, कौन सी, लोहे महफूज, यानी जिसके अंदर सारी बातें मेंशन की हुई हैं। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ पर क्या फरमा रहे हैं, यकीनन हम जानते हैं कि जो कमी करेगी जमीन उनमें से, क्या कमी करेगी, ज्यादा कैसे होएगा बताएगी तो, अच्छा ओके, पैदा होके ज्यादा हो जाएगा, चले ठीक है, और कयामत जमीन समेटेगी, हाँ हाँ बहुत करीब है आप। जमीन, जब इंसान जमीन के अंदर चला जाता है तो उसके अंदर से वो उसकी हर चीज को कम करना शुरू कर देती है, उसकी मिट्टी, उसका, उसके गोश्त को, सबको गलाकर खत्म करना शुरू कर देती है। तो अल्लाह सुबहाना ताला क्या फरमाते हैं, यकीनन हम जानते हैं कि क्या कमी करेगी जमीन उनमें से, यानी उसका गोश गला देगी, उसका पोस ऊपर का जो भी खाल है सब गल जाएगा और रह जाएगी हड्डियां, ठीक है। और हमारे पास किताबुल हफीज, हिफाजत में किताब है लोहे महफूज, बल कज़्ज़बू बिलहक की, आयत नंबर 5, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बल कज़्ज़बू बिलहक की लम्मा जाअहुम फहुम फी अम्रिम मरीज, बल्कि वा वाले उन सबने कज़्ज़बा झुटला दिया, बिलहक की हक को, लम्मा जब जाअहुम आया उनके पास, फहुम फा फिर हुम वो सब, फिर हुम वो सब फी अम्रिम मरीज, फी में अम्रिन मामले में, मरीज मुस्तरफ कर देने वाले मामले में, यानी बेचैन कर देने वाले मामले में पड़े हुए हैं, बल्कि उन सब ने झुटला दिया हक को जबकि आ गया उनके पास, और फिर वो सब बेचैन कर देने वाले मामलात में पड़े हैं, यानी उनको ये सारी बातें बेचैन करके रख देती हैं। और ये नबी के मुतालिक भी बहुत इस्तराब में है कि शायर कहे इनको, मजनू कहे इनको, काहन कहे इनको, कहे तो कहे क्या, कोई दलील फिट ही नहीं हो रही है, कोई बात ऐसी सूट ही नहीं कर पा रही है कि हम इनके ऊपर फिट कर सके, यानी कि हर चीज जो हम कह रहे हैं वो तो बिल्कुल नेगेटिव साबित होती जा रही है। तो इतने वो अपने मामले में किस में पड़े हुए थे, इस्तराब में पड़े हुए थे, बेचैनी में पड़े हुए थे, उन सब ने झुटला दिया, बल्कि झुटला दिया उन सब ने हक को जब आ गया उनके पास, और वो तो एक इस्तराब कर देने वाले काम में, मामले में पड़े हुए हैं। अफलम यंजुरू इला समा ई फौकहुम कैफा बनैनाहा वज़य्यन्नाहा वमा लहा मिन फुरूज, अफलम अ क्या, फ फिर लम नहीं,
क्या फिर नहीं यंजुरु या वो वाले सब नजरा देखते इला समाई आसमान की तरफ, क्या वो सब नहीं देखते आसमान की तरफ यानी गौर नहीं करते आसमान की तरफ। फौकहुम जो क्या है उनके ऊपर है, फौका ऊपर हम उनके उनके ऊपर है। कैफा कैसे, बना बनाई ना हा बनाई बनाया ना हमने हा उसको, कैसे बनाया है हमने उसको किसको, हा की जमीर आसमान की तरफ जा रही। क्या फिर नहीं वो सब देखते आसमान की तरफ उनके ऊपर जो है, कैसे बनाया हमने उसको। वजयन्ना वा और जयना सजा दिया मुजयन किया हा ना हमने हा उसको। जयन में एक नून जो है मुजयन का नून है और एक नून जो है हम का नून है, इसीलिए शद आ रही है। हमने मुजयन किया उसे, हमने सजाया उसे किसे, आसमान को किससे, सितारों से। वो लिखा नहीं है, वो हम पहले पढ़ा है। और सजा दिया हमने उसको यानी आसमान को। वह माँ लगा वह और माँ नहीं ला लिए हा उसके उसके यानी आसमान के लिए मिन कुरूज कोई भी सगा कोई भी सुराग, फर्ज यानी कोई छेद कोई रुखना कोई मतलब किसी भी किस्म का होल, कोई भी उसके अंदर शगाफ तुम्हें नहीं दिखाई देगा। क्या नहीं वो सब नजर नजर करते या गौर करते देखते आसमान की तरफ जो उनके ऊपर है, कैसे बनाया हमने उसको और खूबसूरत मुजयन कर दिया सजा दिया हमने उसको, और नहीं है उसके लिए कोई भी शगाफ कोई भी छेद। मतलब आसमान में अगर इंसान अपनी नजर दौड़ाए, हम इंशाल्लाह सूरे सूरे मुल्क में पढ़ेंगे, अल्लाह सुबहान तआला फरमाते हैं आसमान की तरफ देखो फिर देखो फिर देखो बार बार देखो, तुम्हारी निगाहें थक थक के वापस आ जाएंगी लेकिन तुमको कोई उसमें एक रुकना दिखाई नहीं देगा, कोई कमी नहीं दिखाई देगी जिस कदर खूबसूरती से तुम्हारे रब ने आसमान को सजाया है। चलिए रिपीट कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल अर्द मददनाहा वलकैना फीहा रवासिया वअंबतना फीहा मिन कुल्ली ज़ौजिन बहीज तबसिरतुन वज़िक्रा लिकुल्ली अब्दिन मुनी। आसमान की बात हो गई, अब जमीन का तस्करा हो रहा है। वा और अल अर्दा जमीन मददनाहा मदा मद हम खींचते हैं ना तो फैलाना, मददा फैला दिया ना हमने हा उसको, और जमीन फैला दिया हमने उसको यानी उस जमीन को हा की जमीन जमीन की तरफ है। वह अलकई ना फीहा वह और अलका इलका कर दिया डाल दिया ना हमने फीहा उसमें रवासिया रवासी पहाड़, ठीक है रवासिया ऐसे पहाड़ जो के अंदर धसे हुए हैं मीखों के तरह, ठीक है। और जमीन फैला दिया हमने उसको और डाल दिए हमने उसमें पहाड़। वह अम्बतना वह और नबता उगाया ना हमने, नबतात से बना अम्बता, वह और अम्बता उगाया ना हमने फीहा उसमें यानी उस जमीन में मिन कुल्ली जौजिम बहीज मिन से कुल्ली हर तमाम जौजिन जोड़े बहीज बा रौनक बहजा खूबसूरत बा रौनक जोड़े किस चीज के जोड़े, हाँ जमीन में हर चीज को अल्लाह सुबहानहू ताला ने जोड़ा बना दिया, चाहे वो फसलों के हों चाहे वो नबतात के हों चाहे हैवानात के हों चाहे इंसानों के हों, अल्लाह ने जमीन में हर चीज को फैला दिया जोड़ों की शक्ल में बिल्कुल। और जमीन फैला दिया हमने उसे और रख दिए हमने उसमें रवासी पहाड़ मीखों वाले पहाड़ गड़े हुए पहाड़। वह अम्बतना और उगा दिए हमने उसमें हर किस्म के जौजिम बहीज बा रौनक जोड़े तबसिरतन वज़िक्रा लिकुल्ली अब्दिन मुनीर। तबसिरा बसरा यानी आंखें खोल देने वाला, बसरा बसारत को जगा देने वाला बसीरत वाला है। वज़िक्रा और नसीहत है लिकुल्ली अब्दिन मुनीर हर एक बंदे मुनीब रुजू करने वाले बंदे के दी दिए। ये तो क्या है बसीरत की बातें हैं और नसीहत की बातें हैं हर रुजू करने वाले बंदे के लिए, यानी जो अल्लाह की तरफ लौटता है पलटता है जो इन तमाम चीजों में गौर व फिक्र करता है उसे इसमें नसीहत भी हासिल होती है और उसे बसीरत भी इसमें हासिल होती है, आंखें खोल देने वाली बात बसीरत। आयत नंबर 9
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد ونزل اور نزل نازل کیا نا ہم نے من السماء آسمان سے ماء پانی زمین کی ہو گئی بات آسمان کی ہو گئی اب آسمان کی مخلوقات کی بات ہو رہی ہے آسمان سے پانی نازل کیا مبارکن با برکت برکت والا فانبتنا ف پھر انبتا اگایا نا ہم نے بھی اس سے کس سے پانی سے ہی کی ضمیر پانی کی طرف جا رہی ہے اس سے یعنی اس پانی سے جنہ پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے کبھی رحمت کہا بارش کو کبھی برکت کہا کیونکہ کئی کئی جگہ پر بارش کا لفظ ہی نہیں آیا اللہ نے کہا ہواؤں کے ساتھ ہم رحمتیں بھیجتے ہیں واٹ از دیٹ رحمت بارش کھجور کے درخت کھجور کے درخت باسقات لها طلع نضید باسقات بلند و بالا با سین قاف اس کے روٹ لیٹر ہیں بلند و بالا اونچے اونچے یعنی یہ جو کھجور کے درخت ہوتے ہیں بہت بلند ہوتے ہیں لہا اس کے لیے طلع نضید طلع خوشے ہیں خوشے کیسے نضید تہبت ہے ایک کے اوپر ایک لگے ہوئے پوشے بنے ہوئے ہیں اور اونچے اونچے کھجور کے باغات اس کے لیے خوشے ہیں تہبت ہے ایک کے اوپر ایک لگے ہوئے رزقن للعباد رزقن للعباد و احیینا بہ بلدتا میتا کذالک الخروج رزقن رزق بنا دیا ان تمام چیزوں کو رزق بنا دیا کس کے لیے للعباد بندوں کے لیے و احیینا و اور احیا حیات دی زندگی دی نا ہم نے بھی اس سے کس سے اس پانی سے بلدتن میتتن ہاں میتن مردہ زمین کو مردہ شہر کو ہم نے زندہ کر دیا یعنی اللہ رب العزت نے یہ بات کہی ہے صحرا کی یعنی مکہ کی اللہ نے سب سے پہلے جو چیز اس کے اندر دی وہ کیا تھا زمزم جب جس جگہ پر پانی ہوتا ہے اس جگہ زندگی ہوتی ہے جس جگہ پر پانی ہوتا ہے تو لوگ اس کے اطراف کانسنٹریٹ کر جاتے ہیں حضرت خدیجہ سوری حاجرہ حضرت حاجرہ جو تھی ان کے جب اولاد کے ذریعے سے پانی ان لوگوں کو نصیب ہوا جب تو وہ لوگ کیا تھے اکیلے تھے نا اس وادی غیر زی ذرا میں کوئی نہیں تھا ان کے ساتھ تو جب ان کو وہاں پر چھوڑ دیا گیا تو دے ور دا ہول اینڈ سول اتھارٹی آف دیٹ لینڈ یعنی اب وہ ان کی ملکیت تھی اب جب پانی جاری ہوا حضرت اسماعیل کے تلووں کے نیچے سے تو کیا ہوا کہ جیسے قافلے گزرا کرتے تھے پہلے گزر جایا کرتے تھے کیونکہ صحرا تھا لو کے تھپیڑے چلتے تھے تو رکنے کا کوئی امکان نہیں تھا لوگ جلدی سے وہاں سے گزر جایا کرتے تھے لیکن جب پانی وہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عطا کر دیا تو لوگوں نے پرمیشن لینا شروع کر دی اور ہاں کیا ہم یہاں اسٹے کر سکتے ہیں اور وہ تھوڑا تھوڑا اسٹے کرتے کرتے جیسے پڑاؤ پڑ گیا پہلے پڑاؤ بھی نہیں ڈالتے تھے لیکن جب پانی ملا تو لوگوں نے پہلے کیسا کیا کہ تجارتی قافلے جا رہے ہیں تو پڑاؤ ڈال لیا پھر آگے بڑھ گئے پھر اس طریقے سے ہلکے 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 بساوٹ شروع ہو گئی اور پھر وہ جو کھجور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دے دی تھی تو وہی جو بیج تھی وہ پانی کے ذریعے سے گٹھلیاں بن کے درخت اگ گئے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کھجور اور یہاں پر پانی کا اتنا زیادہ ذکر کیوں کیا ہے کیونکہ یہ وہاں کا میوہ ہے یہ وہاں پر سب سے زیادہ کثرت سے پایا جاتا ہے اور وہ دیکھتے رہتے ہیں اپنی آنکھوں سے تو اللہ نے فرمایا سارے کیا ہیں رزق ہے بندوں کے لیے
और जिंदा कर दिया हमने उससे मुर्दा शहर को। तो कुछ नहीं था, कोई नहीं था, अल्लाह सुबहाना तआला ने, अब देखे हर कोई मार जाना चाहता है, इस तरीके से अल्लाह ने उस शहर को जिंदगी दे दी। और ये उसकी भी बात नहीं है, हर जगह की बात है, जहां पर भी पानी पड़ जाता है तो फिर वो क्या हो जाती है, मुर्दा जमीन जी उठती है। कजालिकल खुरूज, इसी तरह निकलना भी है इस जमीन के अंदर से, तुम सारे के सारे फिर निकलोगे, जैसे नबातात निकलती है उसी तरह से इंसान को भी उसमें से निकलना है। चलो रिपीट करेंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 12। كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالحق अल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 12। कज़बत, झुटला दिया, कबलहुम उनसे पहले, किनसे पहले, ये अरब बस्ती को कहा जा रहा है ना, हमसे भी पहले या उनसे भी पहले। कज़बत, झुटला दिया, कबलहुम उनसे पहले कौम, उन कौम में, कौम ने, नूह, नूह अलैहि सलाम की कौम ने, वह और अस्हाबुर रसी, कुएं वालों ने। अब ये जो असहाबुर रस है, इसके बारे में कुछ भी डिटेल ना तफसीर में मिलती है ना अहदीस में मिलती है, सिर्फ लोगों का यहाँ पर ये मानना है कि शायद इन्होंने अपने नबी को कुएं में डाल दिया था, या जो ईमान लाए थे उनको कुएं में डाला था, और इसके अलावा कोई डिटेल नहीं। झुटला दिया उनसे पहले कौम नूह, नूह अलैहि सलाम की कौम ने, और असहाबुर रस, कुएं वालों ने, व समूद, और सोलह अलैहि सलाम की कौम, समूद ने, व आद, और आद ने, व फिरऔन, और फिरऔन ने, व इखवान लूत, और लूत अलैहि सलाम के भाइयों ने, यानी इन सब ने क्या किया, हक को झुटला दिया। व अस्हाबुल अयकती, व और अस्हाबुल अयका, बन वाले यानी जंगल वाले है ना, दरख्त वाले, शुएब अलैहि सलाम की कौम को कहा गया, वो जो एरिया था उसमें जंगलात ज्यादा। व कौम तुबैन, व और कौम कौम तुबैन, तबा ने, कौम तबा ने, कुल्लुन कज़्ज़बा कज़्ज़बा रुसुला फहक़्क़ वईद, कौमे तुबा, तबा की कौम, एक मिनट, ठीक है, इसके बारे में भी कोई डिटेल नहीं है, चलिए हम देख के बताएंगे। वह असहाबुल अयकती, और बन वाले यानी जंगल वाले, वकौमु तुबाइन, और कौमे तुबा ने, कुल्लू कज़्ज़बा, कुल्लू हर एक ने, कज़्ज़बा झुटला दिया, किसको, रसूला रसूलों को, फहक़्क़ा फिर हक्का हक हो गई, सच हो गई, वईद यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की जो पनिशमेंट थी, जो अल्लाह की वईद थी, उनके बारे में जो वादा था वो सच्चा साबित हो गया, यानी उनको अजाब का वादा सच हो गया। अफ़ाइना, अ क्या, फिर आइन, या आई का मतलब होता है थकना, क्या फिर थक गए हैं हम, बिलखल किल अव्वल, पहली तकलीक से, तुम्हें क्या लगता है हमें थकान हो चुकी है पहली तकलीक से, हमने क्या पढ़ा था, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, और नहीं थकता वो उन दोनों की हिफाजत से, सूरह यासीन में, आयतल कुर्सी में पढ़ा था। और क्या क्या फिर थक गए हैं हम, फल के अव्वल से, पहली तकलीक से, बल्कि हम वो
फी लबसिन फी में लबस शक में पड़े हैं मिन खल्किन जदीद नई तकलीक में या नई तकलीक के बारे में उन्हें शक है। यानी क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत को थकान हो गई है? नहीं नहीं बल्कि उनको क्या है शक है नई खिलकत के बारे में कि किस तरह से दोबारा तकलीक की जाएगी किस तरह से दोबारा पैदा किया जाएगा। यानी अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया आखिरत की बात है ना कि इंसान मौत के बाद उठाया जाएगा तो ये आखिरत को झुटला रहे हैं कि किस तरह से मुमकिन है कि जब मिट्टी हो जाएंगे तो दोबारा से जी उठेंगे ऐसा तो मुमकिन नहीं। तो अल्लाह ने फरमाया इनको शक पड़ा हुआ है किसमें नई तकलीक में। ऐसा नहीं है कि अल्लाह थक चुका है दोबारा पैदा करने के लिए या पहली तकलीक से बल्कि इनको खुद को ही शक है। अल्लाह ने इन तमाम कौमों को कंसाइज बता करके बता दिया जो हम पहले पढ़ाए हैं सबको डिटेल में। तो अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया इन सब ने अपने रसूलों को झुटलाया और जो रसूल को झुटलाता है उसके ऊपर अज़ाब का वादा सच हो जाता है। चलिए रिपीट कर लीजिए हम आप लोगों को तौबा का मिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी तो ये जो अस्हाबे तुबा है तुबा ये कौमे सबा में एक कबीला था कबीला हुमैर करके तो उनके जो बादशाह होते थे उनका लकब होता था ये तुबा। जैसे फिरौन कैसा है लकब है ना फिरौन नाम नहीं है ये हाँ बहुत सारे फिरौन फैरो वन फैरो टू फैरो थ्री ऐसे मतलब उनका जैसे हमारे कैसे राजा महाराजा राजा एक राजा दो बादशाह नंबर एक वो तो जैसे राजा महाराजा यहाँ होता है वैसे तुब्बा उनको कहा जाता था कबीला सबा के जो उसके अंदर एक कबीला हुमैर जो कौम सबा जो हम पढ़ाए हैं कौन थी हाँ बिल्किस की जो वो जो जगह थी जो सुलेमान अलैहिस्सलाम से कई थोड़ा सा दूर था वो एक महीने की मुसाफत पे तो वहां पर जो लोग थे वो कबीला के उन लोगों के बारे में कहा गया। तो अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया उनकी कौम ने भी क्या किया था हक़ को झुटलाया था। बिल्किस भी तो क्या थी सूरज की पूजा करती थी ना तो लेकिन वो लेकिन उसने हक को पहचान लिया उसने हक की तस्दीक की थी झुटलाया नहीं था। चल ठीक है आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आयत नंबर 16 وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ وَلَقَدْ غَوْر البتہ تحقیق اور بے شک خلق تخلیق کیا پیدا کیا نا ہم نے الانسان انسان کو وَنَعْلَمُ وَأَنُونَ ہم عَيْنَ لَا مِنْ علم رکھتے ہیں مَا جو تُوَسْوِسُ تا کا ترجمہ وہ ہوگا کیونکہ نفس جو ہے فیمیل ہے تا وہ وسوس वसवसे डालती है भी उसको नफ्स वो उसकी नफ्स क्या वसवसे देती है उसको उसकी नफ्स वो भी हम जानते हैं विस्परिंग क्या उसके अंदर बातें उठती हैं उसके दिल में वसवसे ख्यालात और यकीनन पैदा किया हमने इंसान को और हम जानते हैं जो ख्यालात पैदा होते हैं उसको उसकी नफ्स पैदा करती है या वसवसे दिलाती है उसको उसकी नफ्स नहनु व और नहनु हम अफलु पैटर्न पर अकरबु ज्यादा करीब हैं सुबह भी आया ये वर्ड अब दोबारा आ रहा है अब प्रभु हम ज्यादा करीब हैं इलैही उसकी तरफ किसके इंसान की तरफ उस मिन हबलिन वरीद शह हबल कहा जाता है रस्सी को और वरीद ये जो शहर रग है इसको कहा जाता है जुगिलर वेन को मिन हबलिन वरीद उसकी शहर रग से भी ज्यादा करीब शहर रग क्या होती है कि अगर उसको काट दिया जाए इंसान खत्म हो जाएगा ये जो जब हम जानवर जिबा करते हैं उसकी शह रग काटते हैं ना उसके अंदर तीन हिस्से हैं उसके से दो पार्ट काट देते हैं ताकि खून पूरा जाय हो जाए और फिर उसके बाद वो थर्ड पार्ट को काटा जाता है। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमा रहे हैं ये जो इंसान को तख्लीक किया हमने और उसके दिलों में उठने वाले ख्यालात से भी हम वाकिफ हैं इंसान के जहन में कुछ उठता है या उसके दिल में कुछ उठता है वो बाद में उसके जहन या दिल तक पहुंचता होगा दिल की बात जहन में या जहन की बात दिल में उससे पहले रब तक पहुंच जाते हैं। यानी अल्लाह ने फरमाया हम तो उसकी शह रग से भी ज्यादा करीब हैं वो जो उसकी नफ्स है यानी उसके दिल के उठने वाली बात उसके दिमाग तक बाद में पहुंचेगी जो हम तक पहले पहुंच जाती है ठीक है और उठने से भी पहले अल्लाह को पता होता है कि अब इसके दिल में क्या उठेगा क्या वसवसा इसको इसका नफ्स दिलाएगा। तो अल्लाह कितना करीब है शह रग से भी करीब है जा लेते हैं
इस जब या वो तलक्का ले लेते हैं, अल मुतलक्की यानी लेने वाले, किसकी बात हो रही है, आनी आ रही है, दो लेने वाले, अनिल यमीनी उसके दाएं जानिब से, वह अनिल शिमाली और उसके बाएं तरफ से, कईद कईद यानी बैठे हुए, आधा आफ आइंदाल। आज ऐसा लग रहा है सारा रिवीजन हो जाएगा सुबह का, सारे रूट लेटर भी मिल जा रहे हैं। जब ले लेते हैं दो लेने वाले उसके दाएं जानिब से और उसके बाएं जानिब से जो बैठे हुए हैं, हाँ किरामन काती भी, लिखने वाले एक दाएं से ले रहा है और उसके बाएं से ले रहा है, क्या वो जो अमल कर रहा है वो ले रहा है, ठीक है। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीब, मा नहीं यल्फिज़ु बोलता, लफ़्ज़ा लफ्ज़ नहीं निकालते वो, कुछ ज़बान से बोलते नहीं है कुछ, मा नहीं या वो लफ़्ज़ा लफ्ज़ निकालते, मिन क़ौलिन कोई भी बात के, नहीं वो जबान से कुछ भी कहते नहीं बोलते कोई बात, इल्ला सिवाय लदैहि उसके पास क्या है, रकीबुन अतीब, रकीब रकीब कहा जाता है जो इंतजार करने वाला होता है, अतीब कहा जाता है जो जल्दी करने वाला होता है, ठीक है। एक होता है जो मुंतजर रहता है और एक जो निगेबान मुहाफिज मुंतजर उसको कहा जाता है रकीब, और अतीत कहा जाता है जो फटाफट काम करता है जल्दी जल्दी काम करता है, हाजिर और चौकन्ना, हाजिर और चौकन्ना, ठीक है। तो हाजिर और चौकन्ना अतीत, और रकीब यानी मुहाफिज निगेबान मुंतजर रहने वाला। तो अल्लाह हाँ जी हाँ रकीब दोस्त भी आता है तो हिफाजत करने वाला दोस्त हो जाता है ना। तो यहाँ पर अल्लाह सुभान व तआला ने कहा कि वो कैसे हैं, वो इंतजार करने वाले, ये दो क्वालिटीज हैं लेकिन ये दोनों के नाम भी हैं, रकीब और अतीब। किसका कौन सा नाम है, क्वालिटीज पे तो ऐसा लगता है कि रकीब है जो उल्टे हाथ वाले हैं और अतीब हैं जो सीधे हाथ वाले, लेकिन हम वो नहीं कर सकते, जस्ट अ सजेशन, ये क्योंकि कहीं पर भी मेंशन नहीं किया हुआ है, ठीक है। हाँ हाँ तो जो तौबा करने हाँ ये मुहाफिज है ना, हिफाजत करने वाले रकीब हुए ना, आराम से ठहर के गुनाह भी नहीं लिखो, उसको छह पैर का वक्त दो और जब वो छह पैर गुजर जाएंगे देन हिल राइट, और अगर उसने उसे पहले पहले तौबा कर ली तो वो नहीं लिखते, ठीक है। तो ये इस तरीके से मुंतजर रहते हैं और फिर साथ साथ जब तक वो अमल नहीं कर लेते जब तक नहीं लिखते क्या करते हैं, जब अमल कर लेगा, अभी तो इंटेंशन है ना, अभी तो वसवसा है, अभी तो ख्याल है, अभी तो उसने अमल में नहीं लिया, नेकी का मामला बरअक्स है, चौकन्ना फटाफट जहन में नेकी का तसव्वुर भी उठ रहा है तो लिख लो। कितना जबरदस्त रहम करने वाला हमारा रब है, कितना यानी कौन सा हम उसके ऊपर वो लगा सकते हैं कि अल्लाह तूने मेरे साथ ये नहीं किया या वो नहीं किया, क्या क्या नहीं किया है उसने, बिल्कुल सोचने पर अजर अता कर रहा है, इतना जबरदस्त कर नहीं दो और उसके बाद भी इंतजार करो, मे भी वो पलट आए मे भी वो लौट आए बंदा। तो अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया कि वो निगेबान है और चौकन्ने हैं, नहीं वो निकालते कोई लफ्ज कोई बात, नहीं वो कहते कोई भी कॉल, आज तक कुछ कहा नहीं था, खामोशी से अपना काम किए जाते हैं, सिवाय ये कि उनके उसके पास क्या है, रकीब निगेबान मुहाफिज अतीब चौकन्ने। वजाअत सकरतुल मौत बिल हक ज़ालिका मा कुंत मिन्हु तहीद, वजाअत व और जाअत आ गई सकरतुल मौत, मौत की सख्ती, सकरात यानी बेहोशी, मौत का सुखा सुखारा हमने पढ़ा था ना, नहीं नहीं वो उसका रूट लेटर कुछ और है शायद, हाँ हाँ वही सुकारा, सुकारा का मतलब होता है नशे में होना, ठीक है हाँ, जिसको होश ना है, मौत की जो गश्ती तारी होती है उसको कहा जाता है सकरतुल मौत, और जब आ गई मौत की सख्ती, मौत की बेहोशी, बिलहक की हक के साथ, यानी कि वो सच है उसके अंदर कोई झूठ नहीं है, हक लेकर जब मौत की सख्ती आ गई, जालिका मा कुंत मिन्हु तहीद, जालिका ये वही चीज है, माँ जो कुंता तुम थे मिन्हु उससे, तहीद तुम बिदकते थे, तुम से दूर दूर भागते थे, मौत से इंसान कितना भागता है, हर किस्म का इलाज करवा लेगा उसको पूरा, अगर उसको बेच अपनी जान को बेच देना पड़े ना अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को भी बेच देगा कि बस मेरी जान बच जाए,
मैंने अपने ऊपर जो भी लगाना है लगा दूंगा, अपनी औलाद के लिए अपने घर बेच देगा, बाहर बेच देगा, क्यों? क्योंकि मेरे बच्चे के अंदर ये बीमारी हो ठीक हो जाए। तो अल्लाह सुबहानहु तआला ने क्या फरमाया, ये वही है जो तुम थे उससे तही, तुम क्या कर रहे थे, बिदकते थे, तुम भागते थे, आज क्या कर लिया, उचक लिया ना उसने, पकड़ लिया, तो वो किसी को छोड़ेगी नहीं। यानी अल्लाह सुबहानहु तआला ने फरमाया जब मौत की बेपोशी तारी होती है वो हक के साथ आती है, यानी कि उसके अंदर कोई झूठ नहीं है, वो आकर रहेगी, उसमें कोई झूठ नहीं। ये वही चीज है कि जिसको तुम दूर भागा करते थे, जिससे तुम बच्चा करते थे, वो कहते हैं ना, वो मौलाना कहते हैं बात, कब तक मरते मरते बचोगे, एक दिन बचते बचते मर जाओगे। हम बोलते हैं ना मरते मरते बच्चा, मरते मरते बच्चा, मरते मरते बच्चा, बोले ये मरते मरते बचते बचते तुम एक दिन बचते बचते मर जाओगे। चले रिपीट कर लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 20, वनुफिखा फिस्सूरी, और नफखा फूंक दी जाएगी, पेश और जेर आ जाए पास्ट टेंस में तो उल्टा तर्जुमा करें, फूंका जाएगा, फिस्सूरी सूर में, जो भी ट्रम्पेट होगी जैसी भी होगी वो, जो इसराफील अलैहिस्सलाम के पास है, और जब फूंक दिया जाएगा सूर में, जालिका ये यौमुल वईद, ये वादे वाला दिन होगा, यानी कयामत का दिन होगा, وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد و اور جاءت آئے گا كل نفس اور آئے گی ہر نفس تا کے اوپر سکون ہے فیمیل کے لیے یعنی نفس فیمیل ہے وجاءت اور آئے گی كل نفس ہر جان ہر نفس معها اس کے ساتھ معا ساتھ ہا اس کے یعنی اس نفس کے ساتھ اس جان کے ساتھ سائق ایک ہانکنے والا ہانکنے والا جو زبردستی لے جائے वह शहीद और एक गवाह यानी हर जान के साथ दो दो फरिश्ते आएंगे कब जब सूर में फूंक दिया जाएगा यानी अल्लाह सुबहानहु तआला ने फरमाया दो फरिश्ते होंगे एक फरिश्ता वो जो होगा क्या करेगा उसको हांकते हुए अल्लाह की अदालत तक लेकर जाएगा और एक फरिश्ता जो उसका नामा यामा लेकर आएगा गवाही देने के लिए अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा अल्लाह पाक हमारा हिसाब किताब उस दिन आसान फरमा देना और आएगी हर जान उसके साथ एक साइक होगा हांकने वाला और एक शहीद होगा गवाही देने वाला यानी दो फरिश्ते आए ठीक है तो यानी वो जो दो फरिश्ते थे लिखने वाले उनका काम दुनिया में खत्म हो जाता है अब किनका काम शुरू होता है जो ये मौत के बाद उठने वाले ये दो फरिश्ते अलग हैं तो हर काम के लिए फरिश्ते अलग अलग अल्लाह सुबहान तआला ने असाइन किया हुआ है उनको टास्क तो वो उसी मुताबिक काम किया करते हैं आयत नंबर 22 لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد لقد البتة تحقيق بشك يقينا كنت كنت تھا تو يقينا تو تھا في غفلة غفلة میں من هذا اس سے اس دن سے کہ تجھے اٹھ کر بھی آنا ہے ہر انسان اسی طرح غفلت میں پڑا ہوا ہے अल्लाह सुबहान तआला फरमाएंगे तू तो गफलत में पड़ा हुआ था तुझे तो लगा ही नहीं था कि तुझे मरना है तुझे तो ऐसा एहसास ही नहीं था कि मौत के बाद भी क्या है आखिरत का कुछ मामला है और तेरा हिसाब किताब होना है तुझे हांकने वाले फरिश्ते लेकर आएंगे तेरा नामा अमाल थामे हुए आएंगे यकीनन तू था गफलत में मिन हाजा इससे कशफना फिर कशफा खोल दिया ना हमने अनका तुझसे गिताका तेरा पर्दा गिता गिशा हमने पढ़ा था गिशावा ये गिता का मतलब ये पर्दा तेरा पर्दा जो आंखों पे पट्टी पड़ी थी ना आज वो सारी पट्टियां खुल गई यकीनन तू था गफलत में मतलब यू वर इग्नोरेंट तो अल्लाह सुभान व तआला क्या फरमा रहे इससे तू गफलत में पड़ा हुआ था तो हटा दिया हमने तुझसे तेरा पर्दा जो तूने अपने आंखों पे पट्टी ढक रखी थी दुनिया की आज वो दुनिया वाली पट्टी हट गई बस रुका फिर बस रुका तेरी आंखें अल्यौमा आज के दिन हदीद बहुत तेज है यानी हर चीज देख सकती है क्या देख सकती है तेरा खुद का नामा अमाल तू देख सकता है
तू अपने मामला देख सकता है, तू जन्नत दोजख देख सकता है, आज तेरा रब तेरे सामने है, हर चीज आज तेरी आंख देखने के काबिल हो चुकी, हर वो हक जिसको तूने जुटला दिया था वो सारा का सारा तेरी आंखों के आज सामने आ गया। وقال قرينه هذا ما لدي عتيد و اور قال کہے گا قرينه اس کا قرين اس کا ساتھی هذا یہ ما جو لدي میرے پاس ہے عتيد کے حاضر ہے کیا حاضر ہے یہ لوگ ہاں بالکل یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں وہ جو اس کا قرین ہے وہ جو اس کا فرشتہ دوست تھا وہ کیا کرے گا آج اس کا نامہ اعمال اس کے سامنے हाजिर हो जाएगा। वो कहेगा लो लो तुम्हारा नाम है अमल कि जो तुमने किए थे कारनामे दुनिया में, कोई कारनामा अच्छा भी हो सकता है कोई कारनामा बुरा भी हो सकता है, हर चीज को अल्लाह सुभानहु तआला ने लिखवा लिया कि कल को तुम झुटला ना दो, हर चीज का क्या बना दिया गवाह बना दिया। और हर चीज के गवाह ना सिर्फ फरिश्ते हैं ना सिर्फ लिखने वाले, हमारे बदन के आजा भी उसके गवाह हैं, इस जमीन का टुकड़ा भी उसका गवाह बन जाता है, हर चीज की क्या बन जाती है गवाही देने वाली बन जाती है। और इसके अलावा सबसे बड़ा गवाह तो अल्लाह रब्बुल इज्जत, तो उसके सामने तो हम कुछ जुटला ही नहीं सकते। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहानहु तआला फरमाते हैं कि कहेगा उसका करीब यानी वो जो उसका साथी फरिश्ता है जो गवाह बनकर आ रहा था वो कहेगा लो ये हाजिर, क्या वो जो तुम्हारा नाम है अमाल जो तुमने लिखवाया था दुनिया में, वो किसी का कोट है ना के यू आर द ऑथर ऑफ योर ओन बुक्स सो राइट वेल बिकॉज यू विल गोइंग टू रीड योर बुक इन द लास्ट आवर। तो इतना अच्छा लिख के जाओ क्योंकि तुम अपनी किताब के खुद मुसन्निफ हो, तुम खुद लिखने वाले हो। अगर तुम अपनी किताब को, क्योंकि देखें क्या होता है ना जब कोई ऑथर कोई बुक पब्लिश करता है तो वो अपनी किताब को पढ़कर सुनाता है, जब ऐसे कोई फिक्शन लिख दिया कोई स्टोरी लिखा है उसने या कोई कहानी की किताब लिखा है तो वो एक मीटिंग वगैरह कॉन्फ्रेंस वगैरह रखते हैं वो लोग, और फिर उसमें वो किताब का वो बताता है कि इसके अंदर किताब में क्या है। तो अल्लाह वहां पर वो किसी स्कॉलर ने कहा है कि इतनी खूबसूरत अपनी किताब लिख के जाना कि जब पढ़ो तो तुम्हें शर्म ना आए बल्कि तुम्हें पढ़ते हुए फख्र हो कि ये देखो मैंने ये किया था। क्योंकि हर इंसान चाहता है ना कि जब मैं अपनी किताब हर किसी को दिखाऊं मैं कि देखो मैंने ये लिखी है ये किताब मेरी लिखी हुई है। यहाँ पर दुनिया में इंसान जब किसी चीज को लिखता है एक आर्टिकल भी लिखता है तो दुनिया वालों को दिखा देता है ये मेरा लिखा हुआ है, क्यों फख्र हो लोगों को। तो ऐसे काम मत करके जाना कि तुम खुद शर्मसार हो और दूसरे भी तुम्हारी किताब पढ़ने से क्या करें शर्म महसूस करें। तो अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया और जो उसका करीन है जो उसका साथी है वो क्या कहेगा, ये है जो मेरे पास है अतीद हाजिर, ये मेरे पास हाजिर है ये ले लो। अल्लाह अल्लाह सुबहान तआला हमारे नाम है अमाल हमारे दाहिने हाथ में अता फरमाए। चलिए रिपीट कर लीजिए, जैसे कयामत की मंजरकशी की जा रही है ना घबराहट होती है ना सुन के सारी आयतें, वैसे जन्नत का मंजर सुन के मंजर मजा आता है और ये मंजर सुन के डर लगने लगती है। القيا في جهنم كل كفار عنيد القيا انڈیل دو ڈال دو پھینک دو فی جہنم جہنم میں اللہ رب العزت فرشتوں سے کہیں گے فرشتوں کو حکم دیں گے کہ پھینک دو جہنم میں کلا ہر ایک کفار انکار کرنے والے عنید اناد رکھنے والے سرکش کو یعنی جو سرکش اور کافر ہیں ہر ایک سرکش کافر کو جہنم میں پھینک دو جھونک دو। तो ये कोई ऐसा नहीं है कि इनको डाल दिया जाएगा, बहुत ऊंचाई से इनको जहन्नम में फेंका जाएगा और मतलब एक एक करके अल्लाह सुबहान तआला जैसे वो लोग जा नहीं रहे होंगे ना उनको धक्के दे दे के उसके अंदर फेंका जाएगा। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, या फेंक दो जहन्नम में हर काफिर सरकश को मन्नाइन लिल खैर मुतदिन मुरीब, मन्नाइन बहुत रोकने वाला मना करने वाला, मना का मन्ना बन गया शद आ गया, ये खैर को बहुत ज्यादा खैर में रुकावट बनने वाला, मनाइन मना करने वाला, लिल खैरिन नेकी से या नेकी को रोकने वाला, मोतदिन मुरीब मोतदिन हद से बढ़ जाने वाला और मुरीब शक में पड़ा रहने वाला। तो तीन तीन क्वालिटी बताई उसकी, एक तो कफार हर काफिर सरकश को क्या कर दिया जाए, हर काफिर को जो के इनाद करता है बुग्ज रखता है उसको फेंक दो जहन्नम में, और ये क्या करता है मना रोकता है, लिल खैरी मना करता है खैर से नेकियों से लोगों को रोकता है, मोतदिन हद से बढ़ने वाला, मुरीब रैब में पड़ा यानी शक में पड़ा है,
लारोई बाकी रैब शक, तो शक में पड़ा रहे। अल्लज़ी जअला मअल्लाहि इलाहन अखरा फअल्क़ियाहु फिल अज़ाबि शदीद, अल्लज़ी वो जिसने जअला बना दिया मअल्लाहि अल्लाह के साथ इलाहन आखर दूसरा माबूद, इला माबूद आखर दूसरा, फअल्क़ियाहु फिर अल्किया फेंक दो हूँ उसको फिल अज़ाबि शदीद शदीद अज़ाब में, किसको वो जो अल्लाह के साथ शरीक करता है अल्लाह के साथ दूसरा माबूद पूछता है, वो जिसने बना लिया अल्लाह के साथ दूसरा माबूद फिर फेंक दो उसको शदीद तरीन अजाब में यानी जहन्नम के अजाब में। आयत नंबर 27, قال قرينه ربنا ما اطغيته ولكن كان في ضلال بعيد। अब ये कौन सा करीन है, ये बुरा वाला करीन, शैतान, वो वाला करीन जो था वो फरिश्ता था। कौला कहा करीनू उसके करीन उसके साथी उसके शैतान साथी ने, रब्बना ए हमारे रब, मा अतगैतुहु मा नहीं, अतगिया गुमराह किया तू मैंने हूँ उसको, नहीं गुमराह किया मैंने उसको किसको, हाँ हाँ शिर्क करने वाले को अल्लाह सुबहान ये शैतान कहेगा, कहेगा उसका करीन, उसका करीन यानी दोस्त, और जिगरी दोस्त को कहा जाता है करीन, जो लगा रहे हर वक्त, जैसे शैतान हमारे साथ हर वक्त लगा हुआ है। औला कहा करीन हूँ उसके शैतान ने, ए हमारे रब माँ नहीं, अत गई तू मैंने सरकश बनाया उसको, मैंने गुमराह किया उसको, वलाकिन और लेकिन काना था फी दलालिम बईर, तो खुद दूर की गुमराही में पड़ा हुआ था, वह और लाकिन लेकिन काना वो था फी में दलाल गुमराही बईर दूर की गुमराही में, ये तो खुद गुमराही में पड़ा हुआ था, मैंने थोड़ी इसको गुमराह किया, मैंने थोड़ी इसको सरकशी पे उभारा था, बल्कि ये तो खुद सरकश था। قال لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالبعير و قال سوري قال कहा किसने अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, ला तख्तसिमु ला नहीं ता तुम वाले सब खसमा खसम झगड़ा करो, नहीं तुम सब मुखासमा करो झगड़ा करो आर्ग्यूमेंट्स करो मतलब आपस में झगड़ा मत करो, लदैया लदा पास या मेरे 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 पास यानी मेरी अदालत में, अब मेरे कटघरे में खड़े होकर झगड़ा मत करो, कब की बात है ये, कयामत की बात है अल्लाह सुबह, हाँ सब एक दूसरे पर ब्लेम गेम चलेगा ना, तेरी वजह से मैं गया, तुमने मुझे सरकश, तूने मुझे गुमराह किया, तेरे नक्शे कदम पे मैं चला, वो कहेगा तूने तूने मुझे गुमराह किया, वो कहेगा तूने मुझे गुमराह किया, यानी हर कोई एक दूसरे पर इल्जाम डाल रहा होगा अजाब को देखकर। अल्लाह सुबहान व तआला कहेंगे नहीं, नेकियों में कोई बोलेगा नहीं, लेकिन नेकियों का अजर अल्लाह सुबहान व तआला उसको पहले ही दे चुके होंगे कि तुमने अगर किसी को नेकी का हुक्म दिया तो उसके नेकी जरिया बनते हैं, नेकी का जैसे जरिया बनता है वैसे ही बुराई का जो जरिया बनते हैं, जैसे बुराई का कोई जरिया बना तो हर बुराई का जरिया बनने वाले को उतना ही गुनाह मिलेगा जितना कि उस बुराई करने वालों को। काबिल ने कत्ल किया था हाबिल का, अब कयामत तक जितने लोग कत्ल करते रहेंगे काबिल के अकाउंट में सबके कत्ल का गुनाह लिखा जाता रहेगा क्योंकि उसने शुरू किया। हाँ बिल्कुल, खुद भी, क्योंकि अल्लाह ने कहा कि वो औरतें जो अपने उसको तराशती हैं बालों को आंखों के पलकों के बालों को तो वो लानत ज़दा हैं, तो वो खुद भी कर रही है दूसरों को भी लेकर। ताउनु अलल बिर्री वत्तका तक्वा वला ताउनु बिल इस्मी वल उद्वान, एक दूसरे के लिए नेकी में सपोर्ट करो, अच्छे कामों में एक दूसरे का सपोर्ट करो, कोऑपरेट करो, एक दूसरे को मोटिवेट करो, लेकिन इस्म और इस्यान गुनाह और सरकशी के कामों में एक दूसरे की मदद मत करो बल्कि रोको। यहाँ पर क्या कहा, मन्नाइन लिल खैर, खैर से रोकने वाले, क्या कहा, अल कियाफी जहन्नम, जहन्नम में उंडेलो ऐसे लोगों को, फेंको इनको उठाकर, किसको, ये जो रोकते हैं खैर से, ये जो काफिर हैं, काफिर मतलब अल्लाह के अहकामात का इनकार करने वाले, दे आर द डिसबिलीवर्स,
इन्होंने इनकार कर दिया अल्लाह के हुक्मों का, तो ये रोक देते हैं लोगों को खैर से, ऐसे लोगों को झोंक दो जहन्नम में। फिर अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया उनको भी जहन्नम में डाल दो जो अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं, काफिरों को भी, मुशरिकों को भी, सबको जहन्नम में डाल दो। अब आई बारी जो शैतान के पैरोकार है, तो अल्लाह ने कहा कि ये आपस में मुखासमा कर रहे हैं, झगड़े कर रहे हैं कि यार अब मैंने तो नहीं इसको सर्कल बनाया था, मैंने थोड़ी इसको गुमराह किया था, बल्कि तो खुद दूर की गुमराही में पड़ा हुआ था, गुमराह को क्या गुमराह करना, मैंने तो नहीं किया ये। अल्लाह सुबहान तआला फरमाएंगे, औला कहेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत, ला तक्तसिमु, नहीं तुम सब मुखासमा करो, झगड़ा करो, लदैया मेरे पास, मेरे सामने खड़े होकर अब झगड़े मत करो। वक़द कद्दमतु इलैकुम व, और पद यकीनन, कद्दमतु मैंने पहले ही भेज दिया, आगे भेज दिया, पेश कर दिया, इलैकुम तुम्हारी तरफ, बिल वईद, वईद वादे को, किसके वादे को, अजाब के वादे को। अब झगड़ा करके कोई फायदा नहीं है, तुम्हारे अकाउंट में अजाब लिखा जा चुका, तुम्हारे अकाउंट में जहन्नम में जाना लिखा जा चुका। अब चाहे तुम कितना भी एक दूसरे पर इल्जाम लगा लो, ना किसी का गुनाह कम होने वाला है, ना किसी का अजाब कम होने वाला है। तुम्हारे लिए मैंने आगे कदमा कदम आगे बढ़ते हैं ना, तो तू का मतलब हो गया मैं, कदमा मतलब आगे भेजना, यकीनन आगे भेज दिया तुम्हारी तरफ, बिलवईद वादे को, किस चीज के, अजाब के वादे को मैंने पहले ही क्या कर दिया, उसके ऊपर साइन कर दी, पास कर दिया। अब कोई यहाँ पर झगड़ने से कोई फायदा नहीं। आपने देखा होगा ना कोर्ट, आप लोगों ने नहीं देखा होगा, अल्लाह किसी को दिखाए भी नहीं, कोर्ट के बाहर जब बहुत ज्यादा वो होता है ना कि एक जीत जाता है और एक पार्टी, और खासकर जब ये भाई भाई का मामला होता है, तो वो बाहर निकलते हैं ना तो झगड़ा करते हुए निकलते हैं, हालांकि ऑर्डर पास हो चुका है। हाँ, वो एक दूसरे का, अरे मैंने ऐसा करा था, मेरा वकील ने ये नहीं बोला, उसको ये नहीं बोला, उसको ये बोलना चाहिए था, तो मैं जीतता, तू जीत गया। अब कई बार हमने ये चीज नोटिस की है, अल्लाह सुबहानहू ताला क्या कह रहे हैं, अब मैंने आगे भेज दिया ना ऑर्डर, अब क्यों झगड़ा कर रहे हो, झगड़ा करने से कुछ मिलेगा, जज ने ऑर्डर पास कर दिया, अब कुछ नहीं होने वाला तुम्हारे झगड़ा करने से। तो अल्लाह ने फरमा दिया, कहा नहीं तुम सब झगड़ा करो मेरे पास, और यकीनन मैंने आगे भेज दिया तुम्हारे लिए वादे को, यानी जो उस वो जो ऑर्डर था वो मैंने आगे भेज दिया। मा यू, हाँ जी, हाँ, हर कोर्ट में झगड़ा, झगड़ा हर कोर्ट में होता है, चाहे वो दुनिया के कोर्ट हो या आखिरत के कोर्ट हो, बिल्कुल। हाँ हाँ, जहन्नम में भी झगड़ा करेंगे, बिल्कुल, ग्रो जुमर हमने पढ़ा था ना, ये सब ग्रो ग्रो में जाएंगे, झोंका तो ग्रो में जाएगा, सजा इंडिविजुअल मिलेगी सबको, तो वहां पर एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे होंगे, यार अब इनको देख के हमने अपने बाप दादा को देख के पैरवी की, कहेंगे तुम भी गुमराह, तुम्हारे बाप दादा भी गुमराह, सबको इकट्ठी सजा मिलेगी, कोई। आमीन आमीन। जिनको इल्म नहीं पहुंचा उनकी औलादों को चाहिए क्या, ये किया था मेरे बाप दादा, वो सिर्फ वो कड़ा चला रहे हैं बहू के नाम पर, वो ही चलाए जा रहे हैं, वो एक वो अम्मा चला रही है, दादियां चला रही हैं, बाप का होल्ड रहता है ना। देखिए किसी भी घर में मर्द जिस चीज को कह देगा ना, वो चीज खत्म हो जाएगी या वो चीज चलती चली जाएगी। जहां मर्द अपनी औरत को कहेगा ये फजूल बातें हैं, कि किसने कह दिया, एक मर्तबा अगर आपने किसी को गिफ्ट दे दिया तो उससे गिफ्ट रिटर्न लेना ऐसा है जैसे कि कुत्ते ने कह कर दी और उसको फिर अपने मुंह में ले, हदीस का मफहूम बता रहा हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर एक मर्तबा तुमने किसी को तोहफा दे दिया उससे वापस मत लो, ऐसा है जैसे कि कुत्ते ने वॉमिट कर दिया उसको ऊपर। हाँ, तो ये अल्लाह को पसंद नहीं है, तो ये जो चीज है ना, ये हमारे बाप दादा ने जो किया था हम उसी को चलाएंगे, क्योंकि ये हमारे रस्म और रिवाज हैं, हम अपने कल्चर को, हम अपने ट्रेडिशन को नहीं छोड़ सकते, ऐसा नहीं है। चाहे अल्लाह ने क्या कहा कि चाहे उनके बाप दादा ना कुछ अकल रखते हो, ना उनको समझ हो, ना वो हिदायत पर हो, अल्लाह ने खुद कहा कि अगर तुम्हारे बाप दादा किसी गलत राह पर चलते थे, वो किसी गलत रस्म को पकड़ कर चलते थे, तो तुम्हारा तो उनके ऊपर एहसान होगा कि अगर तुम उसको खत्म करके उनके हक में क्या करो, हाँ दुआ करो उनके हक में और उस चीज को खत्म कर दो, तो तुम उनके ऊपर एहसान कर रहे हो कि अल्लाह के वहां तो वो पकड़ में आ रहे हैं और तुम फिर और उनकी डबल पकड़ करवाओगे खुद करके भी,
नहीं हमको नहीं पता, हमने नहीं पता। ठीक है, रिकॉर्डिंग ऑफ थी ना, इसलिए हम ज्यादा नहीं डिस्कस करते हैं सब चीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पौला कहा नहीं तुम सब डर। हाँ, हम यहाँ पर आ गए आयत नंबर 29 पर। मा युबदलुल कौलु लदैया व मा अना बिज़ल्लामिन लिल अबीद। मा नहीं, युबदल बदलती तब्दील होती, अल कौलु बात, लदैया लदा पास या मेरे, जो मैंने एक बार फैसला कर दिया उसके बाद वो चेंज नहीं हो सकता। कौन कह रहा है ये? अल्लाह रब्बुल इज्जत। नहीं तब्दील होती, नहीं चेंज होती कोई कॉल कोई बात, लदई पास या मेरे मेरे पास, वमा व और माँ नहीं, अना मैं, बिजल्लामिन जुल्म करने वाला हूँ, लिल अबीद अब्द पर बंदों पर, बंदों के लिए मैं जालिम नहीं हूँ। ये जो ये जहन्नम में मैंने झोंका है कि कोई, मैंने अपनी मर्जी से या खुशी से नहीं झोंका है, इन्होंने काम किए थे ऐसे बताए ना काम, काफिर है, हद से बढ़ने वाले हैं, खैर से रोकने वाले हैं, सरकश लोग हैं, शक में पड़े हुए हैं, अल्लाह के साथ दूसरा माबूद बनाते हैं। अल्लाह ने बताया मैंने क्या जुल्म किया, तो खुद अपनी जान पर जुल्म करके आए हैं। तो अल्लाह ने फरमाया तुम्हारा रब जुल्म नहीं करता किसी पर भी, वो क्या करता है? अदल करता है, वो इंसाफ करता है। उन्होंने जैसा किया वैसा भुगता। अगर तुम खैर का काम करोगे, तुम खैर से मना नहीं करोगे, खैर की तलकीन करोगे, तो तुम्हें जन्नत का वो दिया जाएगा, बाग दिया जाएगा। कहा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया नहीं तब्दील होती बात मेरे पास, और नहीं हूं मैं जल्लामिन जुल्म करने वाला, लिल अबीद बंदों के लिए, अपने अब्द पर अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं हूँ। चलिए रिपीट कर लीजिए। आयत नंबर 30। यौम नकूलु लिजहन्नम हल इम्तलाती वतकूलु हल मिन मज़ीद। यौमा जिस दिन, नून हम, कूलू कहेंगे, जिस दिन हम कहेंगे लिजहन्नम जहन्नम के लिए, यानी जहन्नम से, हल क्या, इम्तलाती तू ती, जहन्नम फीमेल है ना तो इसलिए ती आ गया, जहन्नम मेल होता तो ता आ जाता, ठीक है। अन अमता ऐसे ही, इम्तलाती तू भर गई, ठीक है। अगर अल्लाह सुबहान व तआला कहेंगे, जिस दिन हम कहेंगे जहन्नम के लिए या जहन्नम से, क्या तू भर गई, वह और तकुलू, ये जो जहन्नम है फीमेल है इसलिए ता का तर्जुमा वो हो जाएगा, तुम नहीं होगा, वह और ता वो कुलू कहेगी, हल क्या, मिम मजीद और भी कुछ ज्यादा है, क्या क्या मिल रहा था अंदर उसको, हाँ गुनेगार लोगों की बात कर रही है वो, कि यार अब कुछ इंसान और मिलेंगे, अभी भरी नहीं हूं मैं, हल में मजीद क्या कोई और है, क्या कुछ और है, इतनी वसत है यानी जहन्नम की। जिस तरह से अल्लाह ने फरमाया आसमान और जमीन की बराबर जन्नत की वसत है, उससे भी कई गुना बड़ी, हाँ फरिश्ते जहन्नम को बांध रहे होंगे, खींच के लाएंगे नहीं, रोक रहे होंगे वो, हाँ अपने हाथों से निकल रही होगी देखकर, लपक जाऊं, वो मिसाद बनी हुई है ना, घात, घात किसको कहा जाता है, जैसे कि बिल्ली को देखा है अपने, बिल्ली किस तरह से चूहे का शिकार करने बैठती है, वैसे ही जहन्नम घात लगाकर बैठी है, जैसे मेडिटेशन में बिल्ली बैठी हुई है, बस चूहा आएगा मैं फक करके पकड़ूंगी, वो यूं करती है पकड़ती है और हो जाता है काम, इसी तरह से जहन्नम बैठी हुई है, जहां वो जहन्नम वाले आएंगे ये लपक जाएगी उनकी तरफ, मैं इनको पकड़ूं और अपने अंदर ले लूं। तो अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमाए, जब सारों को भर दिया जाएगा उसके बाद पूछा जाएगा, जिस दिन हम कहेंगे जहन्नम के लिए या जहन्नम से, क्या तू भर गई है, तो वो कहेगी क्या और मजीद है, क्या और ज्यादा है, यानी और भी गुनहगार है तो मेरे अंदर डाल दो, यानी जहन्नम की वसत बयान की जा रही है। अब इसके अपोजिट में, इसके बनिस्बत अल्लाह सुबहान व तआला जन्नत के मुतालिक बयान कर रहे हैं, व उज़लिफतिल जन्नतु लिल मुत्तकीन गैर बईद, व और उज़लिफत ज़लफा, ज़लफा करीब होती है ना, उज़लिफत मतलब करीब कर दी जाएगी, उज़लिफत करीब कर दी जाएगी, अल जन्नतु जन्नत, और जन्नत को करीब ला दिया जाएगा, ए जन्नतियों तुम्हें चलने की भी क्या जरूरत है, हम जन्नत ही को तुम्हारे करीब किए देते हैं,
कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ये क्या कर रहे हैं, रिवॉर्ड बता रहे हैं कि किस कदर खूबसूरत मेहमान भी अच्छे आए हैं ना, तो उनका मेहमान नवाजी भी खूबसूरत होनी चाहिए, है ना, कि जन्नत इंतजार कर रही है, दरवाजे खुले हुए हैं कि भाई आ जाओ, तुम्हारा ही इंतजार हो रहा था इस जन्नत को, जब से तुम्हारे लिए सजाया जा रहा था। तो अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, और करीब कर दी जाएगी जन्नत मुत्तकियों के लिए, गैरा बई, और नहीं होगी वो बई, दूर नहीं होगी। हाजा मा तू अदून अली कुल्ली अवाबिन हफीज, हाजा ये वो है माँ जो तू अदूना था तुम वाउनु सब वादा वादा किए गए थे, ये दुनिया में वादा किया गया था ना जन्नत का, देखो आज तुम देख लो इसको, ये वो है जो तुमसे वादा किया गया था, लिकुल्लिन किस लोगों से वादा किया गया था, हर एक, अवाब, अवाब कहा जाता है रुजू करने वाला, हफीज हिफाजत करने वाला, वो जो अपने नफ्स की हिफाजत करता था और वो बार बार अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ रुजू करता था, ये है वो जो तुमसे वादा की गई थी, हर एक रुजू करने वाले, बार बार पलटने वाले और हफीज हिफाजत करने वाले के लिए अल्लाह सुबहान तआला ने इस जन्नत का वादा कर रखा है। मन खशिया रहमान बिल गैबी वजाअ बिकल्बि मुनीब, जो मन जो खशिया खशियत इख्तियार करता है, डरता है, खुशू इख्तियार करता है, किसका, रहमान का। खशियत किसे कहा जाता है, खशियत खौफ भी होता है ना, खौफ, ये खशियत कहा जाता है ऐसे डर को किसी की जो अजमत और जलाल की वजह से हो, यानी कि कोई कितना बुलंद है, कोई कितना आला स्टेटस रखता है, उस हिसाब से हमारे दिल में उसका डर या खौफ और उसका रौब होता है। से फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको पता है कि आपको किसी फ्रेंड के वहां जाना है, तो बड़े कूल और एकदम ऐसे जाते हैं ना, अभी आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर के घर जाना है, तो आप ऐसे थोड़ी रहेंगे, नहीं, कोई दूसरे प्राइम मिनिस्टर, हाँ जी, तो हम मतलब किसी आला पर्सनालिटी के वहां जाना है, आपकी कोई भी फेवरेट पर्सनालिटी हो सकती है, उसके वहां जाना है जो कि रुतबे में मकाम में बहुत बड़ा है, तो वो जो रुतबे और मकाम में बड़ा होता है उसके लिए थोड़ा सा डर होता है ना, किस चीज का डर होता है, कि ये कहीं नाराज नहीं हो जाए, इसको कोई बात बुरी नहीं लग जाए, मुझे इसके सामने ठीक तरीके से बैठा, खांसी भी आ रही होती है तो खांसते नहीं है, अरे वो तो नेचुरल चीज है भैया, उसको तो आने दो, नहीं हम चाहे दोस्त के सामने लोट लोट के खांसते, हमारे रब से बुलंद व बाला और आला मर्तबे वाला कोई है क्या? जब किसी बंदे का मकाम समझ जाने लगता है ना, उसका मर्तबा, उसकी आला मतलब उसकी आला शख्सियत शख्सियत जब समझ आने लगती है, तो उसका अलग रौब दिल में बैठता है, उसका अलग जो खौफ है, उसकी अलग मोहब्बत दिल में उतरती है, उसको खशियत कहा जाता है, जो किसी के रुतबे मकाम किसी के हायर स्टेटस की वजह से दिल में जो खौफ बैठता है उसको खशियत कहा जाता है। ठीक है, तो रुतबा इसमें मैटर करता है। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया जो रहमान से खशियत रखते हैं, मन जो खशिया डरते हैं रहमाना रहमान से, बिल गई भी बगैर देखे, देखा है हमने अल्लाह को, नहीं देखा, बगैर देखे जो रहमान से डरते हैं, वजा अभी कल बिन मुनीब वा, और जा वो आएगा, बिकल बिन दिल के साथ, कल्ब यानी दिल, कैसे, मुनीब पलटने वाला, हाँ, जा अभी बारक अल्लाह फीकुम, वा और जा का मतलब होगा आना, लेकिन जा अभी एक साथ आ जाएगा, भी आ जाए ना जा के साथ, तो तर्जुमा लाना हो जाएगा, टू ब्रिंग, टू ब्रिंग, और जा का मतलब टू कम, वा वा और जा यानी आना, लेकिन जा के साथ भी आ जाए तो लाना, और जो लाएगा बिकल बिन मुनीब, रुजू करने वाले दिल को, यानी कौन सा दिल, ये दिल अल्लाह सुबहाना ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कहा है, यानी कल्बे सलीम कल्बे मुनीब, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम बार बार रुजू करने वाला, रुजू करना यानी पलटना, यानी कि कोई गुनाह हो जाए तब अल्लाह की तरफ पलटता है, कोई नेकी करता है तो अल्लाह की तरफ पलटता है, यार अब मेरी नेकी हो तो गई है, अब इसकी हिफाजत करना, इसको संभालना, इसका अजर देना, इसको कबूल करना, नेकियों के बारे में तो और ज्यादा डर रखता है कि यार मैंने कर तो दी है नेकी, तकबल मिन्ना, अब इसको कबूल भी कर लेना मुझसे, ऐसा ना हो कि नेकी में कुछ कोताही हो गई हो, गुनाह हो जाए फौरन घबरा जाता है, निदामत होती है, पशेमान होता है, रिग्रेट फील होती है, फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करता है, मुनीब कहा जाता बार बार पलटने वाला,
और बार बार पलटने वाला दिल पलटता है तो जाके उसको सुकून अपने रबी के पास मिलता है। पूरी दुनिया की तरफ पलटेगा उसको सुकून नहीं मिलेगा, जब अल्लाह की तरफ पलटेगा तो उसको सुकून मिलता है। तो अल्लाह ने फरमाया कि जो डरेगा रहमान से और गैब से बिन देखे और ले आएगा रुजू करने वाला पलटने वाला दिल, निदखुलूहा बिसलाम ज़ालिका यौमुल खुलूद, इदखुलू दाखिल हो जाओ। अब अल्लाह सुबहान व तआला ऐसे लोगों को जो इतने पाक साफ शफाफ दिल लेकर आ रहे हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले, अल्लाह से खशियत खौफ रखने वाले दिल, तो क्या कहेगा अल्लाह, उदखुलू वाओ तुम सब दखला दाखिल हो जाओ, हाँ उसमें, उसमें किसमें, उस जन्नत में भी सलाम सलामती के साथ। ज़ालिका यौमुल खुलूद, ज़ालिका ये है यौमु दिन, अल खुलूद हमेशा रहने वाला। अब जो तुमको दे दिया गया हमेशा के लिए, जन्नत मिल गई हमेशा के लिए, जहन्नम मिल गई हमेशा के लिए, ये कौन सा दिन है, हमेशा रहने वाला, खालिद यानी हमेशा रहने वाला, खुलूद हमेशा रहने वाला दिन है ये, यानी ये कभी ना खत्म होगा, इसके अंदर हमेशगी है, इसके अंदर दवाम है, इसके अंदर तसलसल है, कंटिन्यूटी है। अल्लाह सुबहान व तआला ने जन्नत के साथ ये खुशखबरी रख दी कि जन्नत की नेमतें अब कभी ना खत्म होंगी, ना खत्म होंगी ना कम की जाएंगी, अलबत्त बढ़ा जरूर दी जाएंगी। ठीक है, अल्लाह सुबहान व तआला हमें भी अहले जन्नत में शामिल फरमाए, या अल्लाह हमें भी कल्बे मुनीब अता फरमाए, हम भी जब अल्लाह के सामने हाजिर हों هم اشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من مهيس هل من مهيس وكم واور كم كتني هي اهلك هلاك کر دی نا ہم نے اور کتنی ہلاک کر دی ہم نے قبلهم ان سے قبل ان سے پہلے من قرن بستیوں کو قرن یعنی بستی نیشنز هم وہ اشد زیادہ شدید تھے زیادہ سخت تھے منهم ان سے بطشن بطشن یعنی پکڑ میں یعنی مضبوطی میں یعنی جو اہل مکہ ہیں مکہ کے جو مشرکان ہیں ان سے زیادہ تو پہلی کی امت کے لوگ زیادہ کیا تھے ان کے پاس مال اللہ نے زیادہ دیا تھا ان کو اولادیں اللہ نے زیادہ دی تھی ان کو طاقتیں اللہ نے زیادہ دی تھی ان کو پکڑ دنیا میں ہولڈ اللہ نے زیادہ دیا تھا فنقبوا فی البلاد پھر نقبوا واو الف ان سب نے نقبہ नकब लगाई तो उन्होंने छान मारा था फिल बिलाद शहरों में यानी वो पूरे शहरों को छान मारा था यानी कौन सी जगह थी जहां वो गए नहीं थे पहुंचे नहीं थे उनकी रसाई नहीं थी हर जगह तो वो पहुंच चुके थे यानी कि उनका पार उनकी ताकत सब जगह फैल चुकी थी ठीक है फिर वावलिफ उन सब ने नकब लगा दिया था सारे शहर में यानी वो हर जगह छाए गए थे कौन तुमसे पहले जो लोग गए हल में महीस हल क्या मिन कोई महीस भागने की जगह है फिर अल्लाह सुबहान व तआला ने जब उनको हलाक किया तो भागने की जगह तक नहीं तो कहते रह गए क्या कोई भागने की जगह है क्या कोई भागने का ठिकाना यहाँ पर वो जुमला नहीं लिखा हुआ है कि उन्होंने कहा कि क्या कोई भागने की जगह है दैट इज अंडरस्टूड और कितनी हलाक कर दी हमने उनसे पहले बस्तियों को वो सब ज्यादा शदीद थे उनसे पकड़ में फिर उन सब ने वो सब छा गए थे शहरों में और उन सब ने हलाकत के वक्त क्या कहा क्या कोई भागने की जगह है क्या कोई जाए पना है क्या कोई पनाह की जगह है कोई पनाह की जगह नहीं मिली जब अजाब आता है तो कोई पनाह का ठिकाना नहीं मिला करता आयत नंबर 37 इन्ना फी ज़ालिका ज़िक्रा लिमन कान लहू क़ल्बुन औ अल्क़ा सम्अ वहुआ शहीद इन्ना बेशक फी ज़ालिका इसमें लज़िक्रा ला यकीनन बेशक ज़िक्रा नसीहत है
बेशक इसमें अलबत्ता नसीहत है, लिमन ली लिए मन जो उसके लिए जो काना है लहू उसके लिए अलबुन दिल औ अलकसम औ या अलका उसने डाल दिया है सम आ समात को यानी वो गौर से सुनता है, समात डाल देना यानी गौर से सुनना, उसने डाला है कान को यानी गौर से सुनता है वो, वह हुआ और वो शहीद वो गवाह भी है, यानी अल्लाह सुबहानहु ताला ने क्या फरमाया ये कुरान करीम तो उसी के लिए नसीहत है जो अपने दिलों को खुला रखे, जो अपने कानों को लगाए रखे इसकी तरफ, इसकी तिलावत की तरफ, और वो इस बात का गवाह बन जाए, यानी कि इस चीज को इस गवाह बन जाना यानी इसको बार बार पढ़ना, इसके ऊपर बार बार अमल करना। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, इसी कुरान से नसीहतें हासिल करते हैं। बेशक इसमें अलबत्ता जिक्र यानी नसीहत है उसके लिए जो है उसके लिए दिल, कौन सा दिल, हक को पहचानने वाला दिल, दिल तो सबके पास है ना, लेकिन कौन सा दिल जो इस कुरान को पहचानता है, वो दिल नहीं जो इससे बुग्ज रखता है, वो दिल नहीं जो इससे तासुब रखता है, वो दिल जो इससे मोहब्बत करता है, जो इससे हिदायत चाहता है, उसकी बात हो रही है कि उसके पास दिल है और वो डाल देता है अपनी समात को यानी गौर से सुनता है उसको और वो गवाह भी है। वलकद खलकना समावाति वल अर्दा वमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम वमा मस्सना मिन लुगूब और अलबत्ता तहकीक और बेशक पैदा किया हमने आसमानों को और जमीन को और जो कुछ उन दोनों के दरमियान है फी सित्तति अय्याम छह दिनों में ठीक है। सबआ मतलब सात, सित्ता मतलब छह। वमा मस्सन्ना वा और मा नहीं, मस्सा मस किया छुआ टच किया ना हमें, मिन लोगों किसी लगब ने यानी के किसी थकावट ने, ये इतना बड़ा आसमान जमीन बनाने के बाद भी हमें इतनी सी भी थकावट नहीं हुई ठीक है। अल्लाह सुबहानहु ताला ने फरमाया कि हमें थकावट ने छुआ, हम कहते हैं ना छू कर भी नहीं गुजरी, तो अल्लाह वही फरमा रहे मुझे तो थकावट छू कर भी नहीं गुजरी, किस चीज में, आसमान और जमीन की तकलीफ में। फज़बिर अला मा यकूलूना वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूउ शम्सि वा क़ब्ल ग़ुरूब, फज़बिर फिर सब्र कीजिए अला इस पर मा जो या वो वानुसा पूलू कहते हैं, चल रहा है मैटर, अब वो जो कह रहे हैं उस पर सब्र कर दो और क्या करो, वह तस्बी और तस्बी करो बिहम्दि रब्बिका आपके रब की हम्द के साथ तस्बी करते रहो, और कब करो, कबल तुलू शमसी सूरज तुलू होने से पहले, हाँ बिफोर डॉन यानी फजर में, व कबल गुरूबी और गुरूब से पहले असर के वक्त, ये दो वक्त ऐसे हैं जिसमें फरिश्तों की ड्यूटियां चेंज होती हैं, जो सुबह के फरिश्ते हैं वो अभी इस वक्त सुबह वाले फरिश्ते जाएंगे और रात वाले फरिश्ते आएंगे, और ये टाइम में जो होता है इसमें ये गवाही लेकर जाते हैं, यार मैं अभी इनको छोड़कर आया हूँ और ये जो थे ना असकार पढ़ रहे थे कुरान पढ़ रहे थे, तो ये गवाही बन जाती है। उसी तरह फजर के पहले वो जो वक्त है जो बिल्कुल हम फजर पढ़ते हैं उसके बाद का जो वक्त है उस वक्त भी ड्यूटी चेंज होती है, तो वो फरिश्ते जब आ रहे होते हैं वो गवाह बन जाते हैं, यार अब जब हमने एंट्री ली थी तो ये भी कुरान पढ़ रहे थे, यार अब जब हम जा रहे थे तब भी ये कुरान पढ़ रहे थे। तो इस तरीके से अल्लाह ने फरमाया इन दो अहम वक्तों में जरूर तस्बीह किया करो, इन दो अहम वक्तों में जरूर क्या किया करो, अल्लाह की हमद किया करो, क्योंकि यहाँ पर हजारों लाखों की तादाद में फरिश्ते गवाह बनकर जाते हैं और आते हैं ठीक है। तो सब्र कर दो जो वो सब्र कर लो इस पर जो वो सब कहते हैं, जो भी रसूल की तस्दीक करते हैं, मजाक उड़ाते हैं, मस्खरा करते हैं और मतलब किसी भी किस्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पर सवाल उठाते हैं, तो उस पर क्या कर लो, सब्र कर लो और तस्बीह करो अपने रब की हम्द के साथ तुलुए शम्स से पहले, सनराइज से पहले, व कबल गुरूब और मगरिब से पहले यानी सनसेट से पहले, व मिन अल-लैलि फसब्बिहु व अदबार अस-सुजूद व मिन और से अल-लैलि रात से यानी रात में भी क्या करो, फसब्बिहु व फिर सब्बी तस्बीह करो हु उसकी, व अदबार अस-सुजूद व और अदबार अस-सुजूद सजदों के पीछे भी यानी सजदों से पहले और सजदों के अंदर जो होती है तस्बीह, सुभान रब्बी अलाला और सुभान रब्बी अलअजीम, ये रुकू और सुजूद में जो तस्बीहात की जाती हैं तो उसको भी कसरत से करो।
और रात के वक्त भी फिर तस्बीह करो उसकी और सजदों के पीछे यानी सजदों के अंदर भी। तो हम तस्बीह तो करते हैं सुजूद में, लेकिन ये कौन से सजदों की बात हो रही है? तहज्जुद के सजदों की बात हो रही है, कयामुल लैल की बात हो रही है, यानी फर्ज नमाजों के अलावा। कुछ लोगों के बारे में हमने सुना वो सिर्फ तहज्जुद पढ़ते हैं, फर्ज कुछ नहीं पढ़ते। तो तहज्जुद जब तक कबूल नहीं है जब तक आप फराइज नहीं पढ़ते। फर्ज पढ़ना है वो तहज्जुद, क्योंकि हमें बहुत ज्यादा जरूरत होती है तो हम तहज्जुद पढ़ लेते हैं लेकिन फराइज छोड़ देते हैं सारे। ठीक है, हाँ बिल्कुल। इसीलिए तो देखें फर्ज इबादतें फर्ज हैं, उसका सवाल होगा। आप तहज्जुद नहीं पढ़ेंगे आपकी पकड़ नहीं है, लेकिन आप फर्ज नहीं पढ़ेंगे तो पकड़ हो जाएगी। ठीक है, तो क्या कहा अल्लाह ने? और सजदों के पीछे भी क्या करो? अल्लाह रब्बुल इज्जत की तस्बीह करो। वस्तमी यौम युनादिल मुनादि मिन मकानिन करीब। वस्तमी और सुनो, यौमा जिस दिन, युनादी निदा देगा पुकारेगा, युनादी मुनादी पुकारने वाला, मिन मकानिन करीब करीब के मकान से। और जिस दिन यानी कौन से बात कही जा रही है? इसराफील अलैहिस्सलाम की बात हो रही है। वो आएंगे और सूर फूकेंगे यानी पुकारेंगे और सारे लोग उनके साथ क्या हो जाएंगे? हो लेंगे। ठीक है, यानी पहला जब सूर फूका जाएगा सबको मरना पड़ेगा, दूसरा जब सूर फूका जाएगा सबको उठना पड़ेगा। कोई ये नहीं कह सकता मुझे नहीं आना या मुझे नहीं जाना, तुम शरून जमा कर दिए जाओगे, चाहे आओ नहीं आओ। साहिक कौन था वो? हाथ में लेके जाने, जो नहीं आ रहे होंगे ना जबरदस्त उसको चलो नहीं चलते हैं ना, लगाओ उनके पीछे सोते और लेकर जाओ। इस तरीके से जबरदस्ती उनको मैदान अदालत में ले जाया जाएगा। तो अल्लाह ये वही कयामत का मंजर कह रहे हैं। वस्तमी गौर से सुनो, यौमा जिस दिन, युनादी वो निदा देगा पुकारेगा, मुनादी पुकारने वाला, मिन मकानिन करीब करीब के मकान से, यानी दुनिया ही के करीब आ जाएंगे और वो सूर फूंक देंगे। आगे कभी हम ही कर लेते, समझ आ गई क्या है? يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج। يوم جس دن يسمعون या वो वालों सब समा सुनेंगे, الصيحة एक चिंगार एक आवाज, ये सूर जो होगा एक आवाज की शक्ल में होगा, बिलहक की हक के साथ, यानी कोई झूठी बात नहीं ये हो कर रहेगा। जिस दिन वो सब सुन लेंगे एक चिंगार एक आवाज हक के साथ, ذلك يوم الخروج। अब ये दूसरे सूर की बात हो रही है, जालिका ये यौमुल खुरूज निकलने वाला दिन है। वो जो मरे पड़े थे सारे मुर्दे अब उठ खड़े हो जाए। इन्ना नहनु नुही व नुमीतु व इलैना अलमसीर। इन्ना बेशक, ना हम, नहनु हम ही, नून हम, देखिए कितनी मर्तबा हम आ रहा है, कितना एम्फेसिस है इस बात में कि ये ताकत सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास है और किसी के पास नहीं। क्या? इन्ना बेशक हम, नहनु हम, नून हम, हया हयात देते हैं हम, जिंदा करते हैं वह, और नून हम, मीत मौत देते हैं, हम ही जिंदगी देते हैं और हम ही मारने वाले हैं, हम हयात देते हैं हम ही मौत देते हैं, वह इलैनल मसीर वह, और इला तरफ ना हमारे और हमारी तरफ, अल मसीर ठिकाना है लौटना है। यौमा तशक्कक़ुल अर्दु अनहुम सिरा ज़ालिका हश्रुन अलैना यसीर। यौमा जिस दिन शक तशक्कक़ा जमीन फीमेल है तो ताका तर्जुमा वो हो जाएगा, यौमा जिस दिन ता वो शक्का हट जाएगी, अल अर्दु जमीन, अनहुम उनसे, सिरा अन जल्दी जल्दी एकदम जल्द जल्द अज जल्द फट जाएगी, बहुत तेजी से फटेगी। जालिका ये हशरुन अलैना, हशरुन इकट्ठा करना है, अलैना हम पर, यसीर आसान। क्या होगा जमीन फटेगी तो? ये खुरूज निकलेंगे सब मुर्दे, सारी जमीन फटेगी और मुर्दे निकल आएंगे। और अल्लाह क्या कह रहे हैं? इन सबका जमा करना बहुत आसान है हमारे लिए, कोई बड़ी बात नहीं है। हमारे लिए 200 लोग जो होते हैं ना पार्टी में, उसको मैनेज करना कितना मुश्किल होता है। अल्लाह पूरी दुनिया के कयामत तक जितने लोग आएंगे आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सबको एक दिन इकट्ठा करेंगे, और अल्लाह क्या फरमा रहे हैं? यसीर, बहुत आसान है ये हमारे लिए, कोई बड़ी बात नहीं है। जिस दिन फट जाएगी जमीन, शक हो जाएगी, फट जाएगी, अनुहुम उनसे, सिरान बहुत तेजी, बहुत सूरत, बहुत जल्दी से, बहुत स्विफ्टली, ये जमा करना हम पर बड़ा आसान है। जमा करना कोई बड़ी बात है? तुम्हें बहुत बड़ी लग रही है ना, तुम्हारे रब के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। नहनु आलमु बिमा यकुलूना वमा अंत अलैहिम बिजब्बार।
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. نحن هم عالم ज्यादा जानते हैं, फलू पैटर्न पर है, ज्यादा इल्म रखते हैं, हम ज्यादा जानते हैं, हम ज्यादा इल्म रखते हैं, बीमा उसको जो यकुलूना या वो वानु सकुलू कहते हैं। अल्लाह अकबर। वमा अंता वा और मा नहीं अंता आप अलैहिम उन पर बिजब्बार जबरदस्त जबर करने वाले। आपने इतनी बातें सही, आपने कभी जबर नहीं किया उन पर, अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहतर जानता है कि वो आपके बारे में क्या बातें करते हैं। हम खूब जानते हैं, हम ज्यादा जानते हैं उसको जो वो सब कहते हैं, और नहीं है आप उन पर जबर करने वाले। फिर जकिर नसीहत कीजिए बिल कुरानी कुरान के जरिए। अल्लाह हमें क्या बता रहे हैं, तोड़ बता रहे हैं कि जो मामला उनके साथ हो रहे क्या करो तुम, अपने कुरान के जरिए नसीहत करो। क्या करेंगे उनको, कुरान जाकर देंगे? अरे अमल में लेकर आओ ताकि उनको पता चले मुसलमान कैसे होते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया नसीहत करो कुरान के जरिए। मन यखाफ जो वो डरता है, वईद वादे से, उस वादे के दिन से, यानी अल्लाह की वईद जो है उससे जो डरता है उसको क्या कर दो, कुरान के जरिए से नसीहत करो। इसका क्या मतलब है, नसीहत का मंबा, नसीहत का सोर्स क्या है? पूरी दुनिया में कोई मोटिवेशनल स्पीकर आपको मोटिवेट नहीं कर सकता इल्ला ये कि उसके साथ सपोर्टिव कुरान हो। कुरान के बगैर कोई नसीहत नहीं पहुंच सकती किसी भी बंदे को, चाहे जिस तरीके से हम चाहें। तो कुरान इज मस्ट एंड मतलब इतना ज्यादा लाजमी जुज है किसी भी नसीहत का। आप किसी को हिदायत की तरफ बुलाना चाहते हैं, आप किसी को नसीहत करना चाहते हैं, आप किसी को खैर ख्वाही की दावत देना चाहते हैं, सारा तो आपको जो कंटेंट है कहाँ से मिलेगा, कुरान से मिलेगा। अगर आप किसी और किताबों से छाटते फिरते हैं वो नसीहत का सोर्स बन ही नहीं सकता। अल्लाह ने फरमाया नसीहत तो है ही कुरान में, और अल्लाह ने कुरान को कहा है अज़्ज़िक्र, यही तो सबसे बड़ी नसीहत है। तो इसी के जरिए से तुम दूसरों को क्या कर सकते हो, नसीहत कर सकते हो। अल्लाह सुब्हान व तआला हमें इतने बा इख्लाक और बा किरदार बना दे कि लोग हमारे दीन पर उंगलियां उठाना छोड़ दे। ये हमारे किरदार, ये हमारे अखलाक, ये जो हमारे तौर तरीके हैं, इसने लोगों को गुमराह कर दिया, इसने लोगों को उंगली उठाने पर मजबूर कर दिया। वो जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातें के खिलाफ बातें किया करते थे वो खुद भी श्योर नहीं थे, वो क्या कहते थे, इस्तराब में रहते थे, ये हम कह रहे हैं तो ये बात सच भी नहीं है क्योंकि नबी तो ऐसे है ही नहीं। हम कैसे उनको शायर कह सकते हैं, हम कैसे उनको जादूगर कह सकते हैं, हम कैसे उनको काहन कह सकते हैं, हम कैसे उनको कह सकते हैं कि वो मजनू है, उनके ऊपर जुनून तारी हो गया। हम नहीं कह पा रहे क्यों, क्योंकि हमें कोई रीजन ही नहीं मिल पा रहा है कि किस बिना पर कहें, कोई सबूत तो मिले, और हमने सारे सबूत प्रोवाइड कर दिए। कैसे, अपने अमल से, कि तुम जो बुरा कहना हमारे दीन को कह दो, क्योंकि हम बता रहे हैं ना कि हम इतने बुरे हैं, अपने अमल से। तो हमारे अमल लोगों को दीन के ऊपर उंगली उठाने पर मजबूर कर रहे हैं, हमारे कैरेक्टर्स ने लोगों को इस चीज की तरफ रगबत दिलाई है। हाँ हर दौर में काफिर आएंगे, हर दौर में मुनाफिक आएंगे, लेकिन हम क्यों मौका प्रोवाइड करें, वो तो उनके दिल में पहले से बुग्ज और इनाद है, लेकिन हम उसके बुग्ज और इनाद पर क्या करने वाले हैं, चिंगारियां लगाने वाले लोग, उनको मौका फराहम करने वाले लोग हम हैं। अल्लाह से बार बार दुआ किया करें, खुद भी समझे इस कुरान को, अपने आगे लोगों को भी इसको एक्सप्लेन करें। हमारा सीख लेना काफी नहीं है, हमने दूसरों को कन्वे करना इस चीज को कि हमारा कुरान कहता क्या है। हम जब अपने आप अपनी नस्लों में नहीं कन्वे करेंगे तो काफिरों की तो बात ही जाने दूर की रही, हम मुसलमानों की नहीं इसलाह कर पा रहे, तो दावत का काम तो बहुत दूर का रहा। बिल्कुल, और हमें पता ही नहीं क्यों दी जा रही है। बिल्कुल, वो मौलाना नहीं होंगे वो तो ऐसे, मतलब हाँ जी हाँ, मतलब ये तो पोर्ट्रे कर दिया तुमने कि तुम मुसलमान हो। हाँ सही, बिल्कुल, हमें अपने दिन के बारे में खुद नॉलेज नहीं तो हम कैसे डिपेंड करेंगे अपने दिन।
अजान का मतलब भी पता होता तो उनको जवाब दे देते शायद, कि उनको शायद मीनिंग नहीं पता होगा। हाँ जी, नहीं पता होता है नजवान की, कहाँ अजान का मतलब सबको पता होता है। हाँ हया लल फला, फला तो इट्स वेरी कॉमन, बट नहीं पता होता, और खासकर कॉन्वेंट वाले बच्चों को आप पूछे नहीं पता होगा उनको, नहीं पता होता, बिल्कुल नहीं पता होता। ये तो हम कुरान से जुड़ जाते हैं तो बहुत सारी चीजें पता चलने लगती हैं, तो हमें ऐसा लगता है सबको तो पता ही होगा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। हाँ नहीं ऐसा नहीं होता, दुआ कर लेंगे। औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुभानल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानकल्लाहुम्मा وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقني التفكر وتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في عجائبه والعمل بذلك ما بقيت إنك على كل شيء قدير اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اغفر لنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اهدنا بالقرآن اللهم اغفر لنا بالقرآن اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضائك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته عهدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آمنا ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون رب نصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما
ربي أوزيني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأسلي لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الحسن الخاتمة. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا.